लेन केबल है RJ45 कनेक्टर। नेटवर्क केबल बनाने के लिए पहले एक ऐसी केबल लेंगे, ठीक है, और क्लिपिंग टूल, इसे क्लिपिंग टूल बोलते हैं, इसी से ये कनेक्टर क्लिपिंग होगा। सबसे पहले तो इसी को छीलेंगे अपन इसी से। फिर 8 वायर होते हैं इसके अंदर, केबल के अंदर, सभी को फिर काट के फिर अलग अलग करेंगे। स्ट्रेट करना है सभी वायर को। इसकी जनरल कलर कोडिंग होती है, वो मैं आपको फोटो में बता दूंगा। फर्स्ट में आएगा ऑरेंज वाइट ऑरेंज, फिर ग्रीन वाइट, उसके बाद ब्लू, फिर उसका ब्लू वाइट, फिर वापस ग्रीन, फिर ब्राउन, ब्राउन वाइट, फिर ब्राउन एंड में। और फिर सभी को एक साथ करके कटर की सहायता से, क्लिपिंग टूल की सहायता से काट देंगे। और फिर RJ45 कनेक्टर को ऐसे उल्टा पकड़ के इसमें सभी को एक साथ डालेंगे। इसे डाल के और पीछे देखेंगे इस पे कि सब वायर टच हो रहे कि नहीं हो रहे, दबा के और फिर इसमें डालेंगे, फिर दबा के इसको दबा देंगे। फिर क्या, एक तरफ का कनेक्टर बन गया, एकदम रेडी। दूसरी तरफ भी ये सेम प्रोसेस करेंगे, छिलेंगे। इस वे में करेंगे कलर कोडिंग। बन गई और फिर क्लिपिंग से पंच कर देंगे। दोनों तरफ कलर कोडिंग एक ही होनी चाहिए, दोनों तरफ कलर कोडिंग एक ही होनी चाहिए सेम, तभी ये वर्क करेगी। इसको अपन इंटरनेट के लिए यूज़ में लाते हैं, नेटवर्क के लिए। ओके, थैंक यू।